अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अल्लाह पाक आप तमाम देखने वालों को अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, आप सबको अपने बच्चों के साथ, अपने घर वालों के साथ खुश रखे, आबाद रखे। अल्लाह पाक आप सबकी परेशानियों मुसीबतों को दूर फरमाए, आप सबके लिए आसानियाँ पैदा करे, आमीन। आज हम बनाएंगे चिकन के शामी कबाब। रमज़ान के लिए पहले से थोड़ी सी तैयारी करके रखेंगे तो रमज़ान के लिए हम बनाएंगे शामी कबाब। अगर आप पहले से कबाब बना के रख देते हैं तो रमज़ान में काफ़ी हद तक काम आसान हो जाता है। तो रेसिपी देखते रहें, पसंद आती है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मेरे पास 1 पाव दाल है। मैंने रात भर इसको भिगो के रखा था। रात की भीगी हुई ये दाल है, उसके बाद मैंने धो के साफ़ कर लिया है इसको। और ये चिकन है, 1 किलो मैंने चिकन लिया है हड्डी समेत। 1 किलो चिकन लिया है हड्डी समेत और इसमें 3 से 4 कप मैं पानी डाल रही हूँ। 4 कप इसमें पानी चला जाएगा। और प्याज है मेरे पास, 1.5 प्याज मैं इसमें डाल रही हूँ। इसको मैंने 2 हिस्सों में मैंने काट लिया है प्याज को। 1 छोटा टुकड़ा अदरक का, 5 जव्वे लहसुन के साबित, सारी चीज़ें इसमें जाएंगी। और ये गोल वाली लाल मिर्चें हैं, ये 10 से 12 जाएंगी, या फिर आप अपने हिसाब से जितनी आपको मिर्चें पसंद है उस हिसाब से इसमें डाल सकते हैं। और ये दालचीनी की स्टिक्स हैं, 3 बड़ी ली थी, उनको मैंने तोड़ लिया है। 1 तेज़पत्ता, और ये मोटी वाली इलायची है 3, 6 से 7 लौंग, और 10 से 12 ये गोल वाली जो साबित काली मिर्चें हैं वो इसमें चली जाएंगी। और 1 टेबल स्पून जो है वो साबित सफ़ेद ज़ीरा, और 1 टेबल स्पून धनिया, साबित धनिया। 1 टेबल स्पून ज़ीरा, 1 टेबल स्पून धनिया। और मैंने इस वाले टेबल स्पून की मेजरमेंट की है। इसका 1 टेबल स्पून मैंने ज़ीरा ले लिया था और धनिया ले लिया था। और 2 टीस्पून इसमें नमक जाएगा। अभी फ़िलहाल मैं 2 टीस्पून डाल रही हूँ, बाद में मुझे ज़रूरत पड़ी तो मैं और डालूँगी। 1 टीस्पून इसमें पिसा हुआ मेरा होममेड गरम मसाला। इसकी रेसिपी भी मैं आप लोगों को दे चुकी हूँ, ऊपर आई बटन में दे दूँगी, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। और इसको पकने देंगे। और इसके ऊपर इस तरह की झाग आ जाती है, आपने इस झाग को रिमूव कर देना है, क्योंकि जो चिकन डाला है ये इसकी वजह से इसमें ये झाग बनता है। तो हम इसको रिमूव कर देंगे और इसको पकने देंगे, बॉयल आने देंगे। और इसके ऊपर की सारी झाग जो है मैं सारी की सारी जो है वो रिमूव कर दूंगी। और आंच को मैं हल्का कर दूंगी। और उसके बाद मैं इसको कवर कर दूंगी जब तक दाल और चिकन गल नहीं जाते। 25 से 30 मिनट के लिए हम इसको छोड़ देंगे हल्की आंच पर। और ये देखें, मुझे तकरीबन इनको पकाते हुए 30 मिनट हो चुके हैं और ये दाल बहुत अच्छी गल चुकी है, क्योंकि मैंने रात भर इसको भिगो के रखा था। तो ये बहुत अच्छी जो है दाल गल चुकी है, बल्कि मुझे 25 मिनट हो गए हैं इसको पकाते हुए। और अभी भी इसमें पानी है। मैंने सारा का सारा पानी, अब मैंने इसको क्या करना है कि ड्राई कर लेना है। आंच तेज़ कर लूँगी। अगर तो आपका ड्राई हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं होता तो मेरी तरह आंच तेज़ करें और ये पानी ड्राई कर दें। तो ये देखें सारा पानी ड्राई हो चुका है। और अब इस मसाले को हम ठंडा होने देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसमें से मैं सारा का सारा जो चिकन है वो निकाल लूँगी, और गरम मसाला वो भी मैं इसमें से निकाल लूँगी। तो ये मसाला ठंडा हो चुका है और इसमें से मैंने सारा चिकन जो है वो निकाल लिया है। और जो साबित मोटी मोटी जो चीज़ें थी वो भी मैंने इसमें से निकाल ली हैं। गरम मसाला जो था वो भी मैंने इसमें से निकाल लिया है। और ये देखें, जो मैंने चिकन निकाला था इसमें से मैंने क्या किया, हड्डियाँ और जो चिकन है उसको अलग अलग कर लिया है। तो ये देखें, ये सारा का सारा हमारे पास चिकन है, हड्डियाँ मैंने अलग कर दी हैं और ये बोटियाँ मैंने इस तरह से निकाल ली हैं। और ये वापस से सारा चिकन जो है वो दाल के मसाले में चला जाएगा। इस तरह से हम सारा चिकन दाल में डाल देंगे। और अब आ जाते हैं हरे मसाले पर। 2 छोटे साइज़ की मैं प्याज ले रही हूँ। अगर आप जो है लंबा फ्रीज़ करना चाहते हैं तो आप प्याज बेशक ना डालें। और उसके बाद 5 मोटी वाली हरी मिर्चें, आधी गड्डी हरा धनिया, आधी गड्डी पुदीना चला जाएगा इसमें। और उसको इन सारी चीज़ों को हम एक दफ़ा बहुत अच्छे से पीस लेंगे। अगर आप लंबे टाइम के लिए कबाब फ्रीज़ कर रहे हैं तो प्याज ना डालिएगा, प्याज को रहने दीजिएगा। बाकी की चीज़ें जो है वो आप चॉप कर लीजिएगा। और उसके बाद ये कीमे का सारा मसाला भी मैं चॉपर में डाल दूँगी और इसको भी मैं पीस लूँगी। सारा का सारा मसाला जो है हम चॉपर में पीस लेंगे। तो ये देखें, सारा मसाला हमारा तैयार हो चुका है। बहुत अच्छा ज़बरदस्त जो है वो मसाला हमारा बना है। और अब इसमें मैं 2 अंडे डालूँगी और इसकी हम मिक्सिंग कर लेंगे।
कबाब एक ऐसी चीज़ है, अगर आप रमज़ान से पहले बना के रख देते हैं तो आधा काम बहुत आसान हो जाता है और रमज़ान में काफ़ी हद तक आसानी हो जाती है। तो मैं पूरे महीने के जो कबाब हैं वो बना के रख देती हूँ। काफ़ी हद तक आसान जो है वो चीज़ें हो जाती हैं। तो इस तरह से हम इसकी मिक्सिंग कर लेंगे। ये देखिए हमारा बड़ा अच्छा मज़ेदार सा मसाला तैयार हो गया है और अब हम इसके कबाब बनाना स्टार्ट करेंगे। ये मेरे पास अब बॉक्स है, एयर टाइट बॉक्स है। हम ये ले लेंगे और नीचे जो है मैं प्लास्टिक की जो रैपिंग शीट है वो मैं बिछा लूँगी, ताकि पानी नीचे जमा ना हो। इस तरह से हमने रैपिंग शीट बिछा लेनी है और उसके बाद कबाब बनाना स्टार्ट करेंगे। हाथों को मैंने ग्रीस कर लिया है और थोड़ा सा हम मसाला लेंगे। ये देखिए इस तरह से मैं मसाला लूँगी और कबाब बनाना स्टार्ट करेंगे। बहुत अच्छा जो है वो मसाला, बहुत ज़्यादा जो है वो चिपचिपा मसाला हमारा नहीं बना, बहुत अच्छा मसाला बना है। तो इस तरह से हमने कबाब बना लेने हैं। इस तरह से कबाब बन गए और ये इसके ऊपर दोबारा से मैं प्लास्टिक की शीट डालूँगी, इसको कवर करेंगे और इसके ऊपर एक जो है वो एक और जो है वो हम लेयर रखेंगे कबाब की। ये तो खैर अभी कम है, मैं और मज़ीद जो है वो कबाब बनाऊंगी ताकि वो पूरा महीना जो है इसमें कवर हो जाए। तो इस तरह से बहुत सारे कबाब आप बना के रखें ताकि आप लोगों को भी आसानी हो। और ये एक और मैं आप लोगों के सामने बना के आप लोगों को दिखा देती हूँ। और इस तरह सारे के सारे कबाब हमने बना लेने हैं। फ्राई नहीं करूँगी इसलिए क्योंकि रमज़ान के लिए बनाए हैं, रमज़ान के लिए हम फ्रीज़ करके रखेंगे। तो इस तरह से आप भी बनाएं और बना के फ्रीज़ करें ताकि आप लोगों का काम भी आसान हो। बहुत मज़े के ये कबाब बनते हैं, ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह आप लोगों को ज़रूर पसंद आएंगे। और अगर कोई बात समझ नहीं आए तो प्लीज़ पूछिएगा, मैं इंशाल्लाह दोबारा से रिपीट कर दूँगी। और जाते जाते एक छोटी सी बात जो मैं हमेशा कहती हूँ कि खुश रहें, दूसरों को खुश रखें, लोगों में आसानियाँ बाँटें, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़ और ये कबाब ज़रूर ट्राई कीजिएगा।